अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आवर चैनल दुबई प्लस। आज फ्राइडे है और 27 जनवरी है और मैं अभी घर से निकला हूँ ऑफिस जाने के लिए। तो आज भी सेम ऐसा ही मौसम है कि रेन हो रही है। लास्ट 3 डेज से कंटिन्यूस रेन हो रही है। तो अभी भी जैसे कि मैं निकला ऑफिस के लिए और वेदर बहुत ही अच्छा है। लेट्स सी कितने दिन और बारिश होती है। आई थिंक 3 डेज़ की प्रेडिक्शन थी, फोरकास्ट थी 3 डे की, बुध जुमेरात और जुमा। तो आज जुमा है, आई थिंक मोस्ट प्रॉबली आज वेदर क्लियर हो जाएगा, बट वेदर का कोई पता नहीं है कि कंटिन्यू ऐसे ही करे। रात को मैं वॉक के लिए भी गया था तकरीबन 10 ओ क्लॉक पे, तो उस टाइम पे भी रेन हो रही थी, यानी कंटिन्यूस रेन हो रही थी। लाइट रेन भी बहुत हैवी नहीं थी, लेकिन मैंने अपर पहना था वो भी गीला हो गया था। फिर शूज़ जैसे सॉक्स और उसमें भी पानी चला गया, तो वो भी वेट हो गए थे दोनों चीज़ें। लेकिन मैंने कहा वॉक तो करनी है, क्योंकि एक दिन पहले ज़्यादा रेन थी तो मैंने रात को वॉक नहीं की। तो फिर ये जो प्रीवियस रात गुजरी है इसको भी रेन थी, तो मैंने सोचा कि ऐसे कंटिन्यूस 2 छुट्टियां तो नहीं कर सकते वॉक से, तो लेट्स मूव। तो फिर रेन में ही मैं वॉक करने के लिए गया था और बहुत मज़ा आया। यानी वेदर इतना अच्छा था कि पता भी नहीं चला। तकरीबन 30 मिनट मैंने वॉक की, तो खूब इंजॉय किया। लाइट रेन हो रही थी। अभी रेन थोड़ी हैवी हो रही है। मैं तो सोच रहा था कि थोड़ा जो स्काई है क्लियर हो रहा है तो मैं भी रेन कम हो जाए, लेकिन रेन थोड़ी स्पीड अप कर रही है अब। एडनॉक का पेट्रोल स्टेशन है, गैस स्टेशन, जहाँ से आप फ्यूल फिल करते हैं। पहले दुबई में एडनॉक के पेट्रोल स्टेशन इतने ज़्यादा नहीं थे। पहले एनॉक और एप्को था, अब एडनॉक अबू धाबी की जो कंपनी है एडनॉक, उसके भी बहुत ज़्यादा गैस स्टेशन हो गए हैं दुबई में। यह सिग्नल क्रॉस करने के बाद यहाँ जो रोड है पानी जमा हो जाता है, पॉन्ड बन जाता है, इसलिए यहाँ की गाड़ी स्लो हो जाती है। ये मेरे लेफ़्ट साइड पे, मेरे वाली लाइन जिस पे मैं जा रहा हूँ इस पे तो नहीं है, लेकिन लेफ़्ट साइड पे पानी जमा हो जाता है, जिसकी वजह से ट्रैफिक भी अफेक्ट होती है। मैं क्योंकि इतना ज़्यादा बोलता नहीं हूँ, तो अभी जैसे ऐसे लाइव मैं बोल रहा हूँ तो थोड़ा यानी उस तरह क्या कहते हैं रवानी नहीं है, लेकिन मैंने अभी यही सोचा है कि मैं खुद लाइव बोलूँगा, ताकि मेरा जो स्पीकिंग का थोड़ा रवानी है या क्या कहते हैं थोड़ी रवानी आ जाएगी उसमें। आज फ्राइडे है तो इस वजह से थोड़ा ट्रैफिक कम है, किसी एरिया में कम मिलेगा, क्योंकि फ्राइडे को आज तो वैसे भी अब्दुल्ला को भी स्कूल से छुट्टी थी। उसका मॉर्निंग में ही नोटिफिकेशन आ गया था कि स्कूल में वाटर है और रेन हो रही है कंटिन्यूस लास्ट 3 डेज से। तो प्रिंसिपल का नोटिफिकेशन आया था कि आज स्कूल ऑफ है, क्योंकि बच्चों की सेफ्टी जो है ना वो हमारी प्रायोरिटी है, तो इसलिए स्कूल ऑफ होगा। तो इस वजह से स्कूल बसेस भी आज कम नज़र आ रही हैं। और वैसे भी फ्राइडे को जो शारजा है वहाँ तो ऑफ होता है। शारजा में 3 दिन ऑफ होते हैं, फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे। जबकि दुबई जो है वहाँ फ्राइडे को होता है, किसी ऑफिस में हाफ डे होता है। फ्राइडे हाफ डे मीन 12 ओ क्लॉक तक होता है, और कुछ ऑफिस कहते हैं जहाँ फुल डे होता है। और सैटरडे और
संडे छुट्टी होती है। तो इस वजह से फ्राइडे वाले दिन थोड़ा रोड पे ट्रैफिक जो है ना वो कम होता है, उस वजह से जल्दी ऑफिस बंदा पहुंच जाता है। और ये देखे कितना प्यारा वेदर है, कितना प्यारा स्काई लग रहा है। ये डेरा का मिर्दिफ सिटी सेंटर है हमारे राइट साइड में। वो आगे ट्रैफिक ज़्यादा नज़र आ रही है, क्या हो गया आगे? मैंने सोचा था कम ट्रैफिक होगी, लेकिन इधर आगे बहुत ट्रैफिक है। ट्रैफिक बहुत हैवी लग रही है। मैं भी रोड के ऊपर वाटर होगा। हैवी ट्रैफिक है। और ये आप देखें ऊपर प्लेन भी जा रहा है, दुबई एयरपोर्ट से फ्लाई किया अभी उसने। आई थिंक ये राशिदिया और एयरपोर्ट की तरफ जाने वाला जो ट्रैक है उसमें ज़्यादा रश है, तो मैं दूसरा ट्रैक पे जाता हूँ। एक्सट्रीम लेफ्ट ट्रैक पे वहाँ ट्रैफिक कंटिन्यू है, लेकिन राइट साइड पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जमा हुई है। इधर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो गया। स्कूल बस भी नज़र आ रही है।